नमस्कार। मैं विवेक कविश्वर। सर्वप्रथम मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा फेसबुक लाइव प्रसारण मंच, देवशील मेमोरियल एक संकल्प के पेज का और सुश्री रश्मि अभया जी का, जिन्होंने मुझे आज इस मंच पर काव्य पाठ करने का आमंत्रण दिया और साथ ही साथ आपसे रूबरू होने का एक अवसर भी प्रदान किया। सादर आभार रश्मि जी। हो सकता है आप में से कुछ लोग मुझसे पहले मिल चुके हों, किसी न किसी माध्यम से हम एक दूसरे से परिचित हो चुके हों, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम या लाइव काव्य पाठ। लेकिन उनके लिए जो मुझसे अपरिचित हैं, पहले अपने बारे में कुछ बता दूं। धन्यवाद रश्मि जी। मैं मूलतः महाराष्ट्र से हूं, लेकिन अब एक लंबे अरसे से दिल्ली में स्थायिक हो चुका हूं। लगभग 45 वर्ष से लिख रहा हूं। अब तक 7 एकल पुस्तकें और 11 साझा पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। 2 पुस्तकें प्रकाशनाधीन हैं। इनके अलावा एक काव्य संग्रह का संपादन भी कर चुका हूं। एक रचनाकार होने के अलावा मैं एक रंगमंचीय कलाकार भी हूं और दिल्ली रंगमंच पर लगभग पिछले 40 वर्ष से सक्रिय हूं। इसके सिवाय एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट हूं। कई किरदारों को अपनी आवाज़ देता हूं। टीवी के लिए, रेडियो के लिए, अलग अलग कमर्शियल्स के लिए नज़र कोई आता है, आवाज़ मेरी होती है। साहित्य की लगभग हर विधा में लिखता हूं। कविता, गीत, गज़ल, दोहे, हाइकू, कथा, नाटक, उपन्यास सब लिखे, लेकिन मन मेरा रमता है सिर्फ काव्य में। तो आज आपसे जुड़ने का माध्यम है अपनी कुछ काव्य रचनाएं। अब लेखन विधा कोई भी हो, हैं तो सब कवि या शायर के ख्वाब ही। उन ख्वाबों में खुशी हो, दर्द हो, प्यार हो, वियोग हो, क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन प्रेम का, श्रृंगार का अपना ही एक अलग आनंद है, अपना ही सौंदर्य है। यूं तो काव्य के सभी रस सौंदर्य से भरपूर हैं, मगर श्रृंगार रस का अपना अलग ही आनंद है। अब श्रृंगार रस की खूबसूरती देखिए। उन्मुक्त हंसी मत हंसो रूपसी, चांद रात सा मन होगा। जी, आपको पता ही चल ही गया होगा कि मैं श्रृंगार लिखता हूं, प्रेम लिखता हूं, मन की भावनाओं को रंग देता हूं। अमित कुमार जी जुड़ गए हैं, नमस्कार। उन्मुक्त हंसी मत हंसो रूपसी, चांद रात सा मन होगा। उन्मुक्त हंसी मत हंसो रूपसी, चांद रात सा मन होगा। मधुर रात रानी से पहले नटखट चंपे सा दिन होगा। मधुर रात रानी से पहले नटखट चंपे सा दिन होगा। मैं अक्सर गिरता रहता हूं तेरे गालों के गड्ढों में। मैं अक्सर गिरता रहता हूं तेरे गालों के गड्ढों में। उस फिसलन से बचकर चलना अब कैसे संभव होगा। मैं अक्सर गिरता रहता हूं तेरे गालों के गड्ढों में। उस फिसलन से बचकर चलना अब कैसे संभव होगा। पवन उड़ाकर तेरा दुपट्टा मेरे छज्जे पर लाता है। पवन उड़ाकर तेरा दुपट्टा मेरे छज्जे पर लाता है। तुझको वो लौटाने जाऊं, जाने कब वो पल होगा। तुझको वो लौटाने जाऊं, जाने कब वो पल होगा। नमस्कार आशीष जी। जब भी कुछ लिखने बैठूं, जब भी कुछ लिखने बैठूं तो तेरा नाम छप जाता है। जब भी कुछ लिखने बैठूं तो तेरा नाम छप जाता है। मेरा कोई अफसाना अब क्यों कर तेरे बिन होगा। जब भी कुछ लिखने बैठूं तेरा नाम छप जाता है। मेरा कोई अफसाना अब क्यों कर तेरे बिन होगा। अब चले अगर जो साथ मेरे, तू चांद सितारे घुमवा दूं।
चले अगर जो साथ मेरे तू, चांद सितारे घुमवा दूं, वरना चांद रात बिन तेरे कोई जलता दिन होगा। वरना चांद रात बिन तेरे कोई जलता दिन होगा। अनिता नायर जी बहुत बहुत प्रणाम। आनंद पटनी जी नमस्कार। ये है श्रृंगार की खूबी, ये है श्रृंगार का इंद्रधनुषी स्वरूप। अब एक और रचना देखिए। शब्द आतुर हैं हृदय में, अधर के तुम द्वार खोलो। शब्द आतुर हैं हृदय में, अधर के तुम द्वार खोलो। नयन सम्मोहन लुटाने ये रात बाकी है अभी भी। शब्द आतुर हैं हृदय में, अधर के तुम द्वार खोलो। नयन सम्मोहन लुटाने रात बाकी है अभी भी। क्यों तान रखी है कमानों के सरीखी वक्र भ्रुकुटी। क्यों तान रखी है कमानों के सरीखी वक्र भ्रुकुटी। खिले गालों पर सुमन उनसे हर आंच को तुम मंद कर दो। खिले गालों पर सुमन हर आंच को उनसे तुम मंद कर दो। सदानंद जी जुड़े हैं, नमस्कार सदानंद जी। शब्द आतुर हैं हृदय में, अधर के तुम द्वार खोलो। श्रृंगार देखिए। सर्प बनकर डोलती वेणी तुम्हारी क्षीण कटि पर। सर्प बनकर डोलती वेणी तुम्हारी क्षीण कटि पर। झंकार पायल घुंघरुओं की राग कोई छेड़ती है। सर्प बनकर डोलती वेणी तुम्हारी क्षीण कटि पर। झंकार पायल घुंघरुओं की राग कोई छेड़ती है। मस्त यौवन के उफनते ज्वार जागे स्पंदनों में। चाल हरिणी सी चलो और हर शिकारी मुग्ध कर दो। मस्त यौवन के उफनते जार जागे स्पंदनों में। चाल हरिणी सी चलो और हर शिकारी मुग्ध कर दो। आंचल बहुत है त्रस्त वक्षद्वय को वो कैसे संभाले। आंचल बहुत है त्रस्त कैसे वक्षद्वय को वो संभाले। ज्वार सागर में बहुत हैं तट कहां तक रोक पाए। आंचल बहुत है त्रस्त कैसे वक्षद्वय को वो संभाले। ज्वार सागर में बहुत हैं तट कहां तक रोक पाए। मोगरे ने मंत्र पढ़कर श्वास अभिमंत्रित किए हैं। मोगरे ने मंत्र पढ़कर श्वास अभिमंत्रित किए हैं। बंदी बना संयम खड़ा तुम आज उसको मुक्त कर दो। मोगरे ने मंत्र पढ़कर श्वास अभिमंत्रित किए हैं। बंदी बना संयम खड़ा तुम आज उसको मुक्त कर दो। नयन के रक्ताभ डोरे हैं रति बन तुम में उतरते। नयन के रक्ताभ डोरे रति बन तुम में उतरते। लोच लेकर जब मुड़ो हर दिशा के हैं स्वप्न फलते। नयन के रक्ताभ डोरे रति बन तुम में उतरते। लोच लेकर जब मुड़ो हर दिशा के हैं स्वप्न फलते। ये मृणालों सी तुम्हारी बाह क्यों है थरथराती। ये मृणालों सी तुम्हारी बाह क्यों है थरथराती। आहत प्रणय की कल्पना तुम उसे अभिसार दे दो। ये मृणालों सी तुम्हारी बाह क्यों है थरथराती। आहत प्रणय की कल्पना तुम उसे अभिसार दे दो। तुम उसे अभिसार दे दो। यह है श्रृंगार की नजाकत। सोनिया जी बहुत बहुत स्वागत आपका, धन्यवाद। अब श्रृंगार से हम थोड़ा आगे चलते हैं। एक उदास सी रचना है। खाली भले हो जेब मगर ना नहीं करता। एक बेटा अपने बाप के बारे में बताता है। खाली भले हो जेब मगर ना नहीं करता। बापू मेरा कभी भी मुझे ना नहीं करता। तिलक सेठी जी प्रणाम। आनंदा पत्नी जी प्रणाम। खाली भले हो जेब मगर ना नहीं करता। बापू मेरा कभी भी मुझे ना नहीं करता। मैं चांद तारे भी अगर जो मांग लूं उससे। मैं चांद तारे भी अगर जो मांग लूं उससे। पानी में दिखाता है मगर ना नहीं करता। पानी में दिखाता है
मगर ना नहीं करता। घंटों उबालता है पतीले में वो पत्थर, घंटों उबालता है पतीले में वो पत्थर, और मैं खीर भी मांगूं तो ना नहीं करता। घंटों उबालता है पतीले में वो पत्थर, मैं खीर भी मांगूं तो वो ना नहीं कहता। मुझे किस्से सुनाता है शहंशाह मुल्क के, मुझे किस्से सुनाता है शहंशाह मुल्क के, घोड़ा बने को भी मेरे वो ना नहीं करता। मुझे किस्से सुनाता है वो शहंशाह मुल्क के, घोड़ा बने को भी मेरे वो ना नहीं कहता। लगने लगा है वो मुझे जो बादशाह मुल्क, लगने लगा है जो मुझे वो बादशाह मुल्क, अरे दुनिया भी मांग लूं अगर मैं वो ना नहीं कहता। लगने लगा है वो मुझे बादशाह मुल्क, और दुनिया भी अगर मांग लूं वो मुझे ना नहीं कहता। अब चलते हैं कुछ दोहों की ओर। मैं इन्हें जीवन के दोहे कहता हूं। सोनिया जी, अनीता जी, आभारी हूं आपका। सदानंद जी, आपके बहुत अच्छे अच्छे रिमार्क्स आ रहे हैं, कमेंट्स आ रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। इन्हें मैं जीवन के दोहे कहता हूं। जीवन के इसलिए क्योंकि ये दर्शन की बात करते हैं, जीवन की बात करते हैं, जीवन बिताने की बात करते हैं, जीवन के विभिन्न रंगों की बात करते हैं। भोर भुलाकर जोड़ता अब संध्या से नैन, भोर भुलाकर जोड़ता अब संध्या से नैन, राह कठिन दिन भर चला मिले रैन में चैन। भोर भुलाकर जोड़ता अब संध्या से नैन, राह कठिन दिन भर चला मिले रैन में चैन। जग सारा ही पथिक है चलते सब दिन रात। जी सरिता जी, जग सारा ही पथिक है चलते सब दिन रात, गांव छूटता सभी का कटे शहर में रात। जग सारा ही पथिक है चलते सब दिन रात, गांव छूटता सभी का कटे शहर में रात। और पग पग पर मृगजल बहे। जी सदानंद जी, पग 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 पर मृगजल बहे रहे अधूरी प्यास। पग पग पर मृगजल बहे रहे अधूरी प्यास, सांसें अक्सर कम पड़े मन को भारी आस। बहुत बावरा है मन, सांसें अक्सर कम पड़े मन को भारी आस। और वस्तु स्थिति यह है, अब तो चलना लग रहा नियति का उपहास। अब तो चलना लग रहा नियति का उपहास, राह राह से कट रही बोझिल हर विश्वास। अब तो चलना लग रहा नियति का उपहास, राह राह से कट रही बोझिल हर विश्वास। अंतिम दोहा है, घाम बहा सांसें चुकी, घाम बहा सांसें चुकी पग पग पर आघात। घाम बहा सांसें चुकी पग पग पर आघात, हार न माने जो कहीं बने उसी की बात। जीवन मंत्र है ये, घाम बहा सांसें चुकी पग पग पर आघात, हार न माने जो कहीं बने उसी की बात। आभार आपका सोनिया जी, तिलक जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अब एक बहुत प्रसिद्ध गीत था फिल्म पाकीज़ा का, चलो दिलदार चलो चांद के पार चलो, कुछ कुछ उसी की झलक आपको मिलेगी इस कविता में। तू कहे तो आज चल दे बादलों के पार, तू कहे तो आज चल दे बादलों के पार, सुना है श्रृंगार का भी वहां एक संसार। तू कहे तो आज चल दे बादलों के पार, सुना है श्रृंगार का भी वहां एक संसार। चांद की एक पाठशाला प्रणय का एक वर्ग, चांद की एक पाठशाला प्रणय का एक वर्ग, तारिकाओं के नगर में प्रेम का संसर्ग। चांद की एक पाठशाला प्रणय का एक वर्ग, तारिकाओं के नगर में प्रेम का संसर्ग।
इंद्रधनु के रूप में सम्मोहनों के क्षण, इंद्रधनु के रूप में सम्मोहनों के क्षण खींचते हैं और अपनी सजा कर प्रेक्षण। इंद्रधनु के रूप में सम्मोहनों के क्षण खींचते हैं और अपनी सजा कर प्रेक्षण। प्यास बुझती पपीहे की सावनों का खेल, प्यास बुझती पपीहे की सावनों का खेल, टिटहरी की मांग भरती तृप्ति की गुलबेल। प्यास बुझती पपीहे की सावनों का खेल, टिटहरी की मांग भरती तृप्ति की गुलबेल। अणुरेणु से बरसती है प्रेम जल बरसात, अणुरेणु से बरसती है प्रेम जल बरसात, भीग इसमें हम बनेंगे कामरति साक्षात। अणुरेणु से बरसती है प्रेम जल बरसात, भीग इसमें हम बनेंगे कामरति साक्षात। अब आगे चलते हैं जीवन की वास्तविकता की ओर। जैसे जैसे जीवन की सांझ नजर आने लगती है, कुछ अनबुझी बातें, अनकही बातें याद आने लगती हैं। उस उम्र की स्मृतियां याद करती हैं उन पलों को जो जीवन की धरोहर होती है, और तब मानव स्मृतियों के सहारे ही हंसता है, स्मृतियों के सहारे ही वो जीता है, स्मृतियों के साथ ही वो रहता है, और अंत भी उसका उन्हीं स्मृतियों के साथ होता है। आओ मिलकर बांटे हम नीम तले की कुछ सुधियां, आओ मिलकर बांटे हम नीम तले की कुछ सुधियां, जीने मरने की कस्में ज्यादा गम थोड़ी खुशियां। आओ मिलकर बांटे हम नीम तले की कुछ सुधियां, जीने मरने की कस्में ज्यादा गम थोड़ी खुशियां। वहीं मोगरे पर होंगी, वहीं मोगरे पर होंगी तेरी चुहल भरी बतियां, वहीं मोगरे पर होंगी तेरी चुहल भरी बतियां। मैं मन ही मन बांचूंगा अपने अपनी लिखी प्रेम पतियां। वहीं मोगरे पर होगी तेरी चुहल भरी बतियां, मैं मन ही मन बांचूंगा अपनी लिखी प्रेम पतियां। सांझ और दिन की मोहक सजती होगी गलबैयां, सांझ और दिन की मोहक सजती होगी गलबैयां। स्पर्शों का आना होगा हौले से पैया पैया, सांझ और दिन की मोहक सजती होगी गलबैयां। स्पर्शों का आना होगा हौले हौले पैया पैया, हौले से पैया पैया। नियति ने लिख छोड़ी थी, नियति ने लिख छोड़ी थी कुछ अनबूझी पहेलियां, नियति ने लिख छोड़ी थी कुछ अनबूझी पहेलियां। अंसारी जी प्रणाम। नियति ने लिख छोड़ी थी कुछ अनबूझी पहेलियां, आओ उनको सुलझा लें पालें सपनों की गलियां। नियति ने लिख छोड़ी थी कुछ अनबूझी पहेलियां, आओ उनको सुलझा लें पालें सपनों की गलियां। स्पर्शों का आना होगा हौले से पैया पैया। हम जिस जीवन को जी रहे हैं, जिस दुनिया में रह रहे हैं, वो एक निहायत औपचारिक मंच है। कुछ उसी मंच की बात करता हूं। मैं कैसा हूं, मैं कैसा हूं, तुम कैसी हो। मैं कैसा हूं, तुम कैसी हो, ये निरी औपचारिकता है। मैं कैसा हूं, तुम कैसी हो, ये निरी औपचारिकता है। तुम क्यों हो और मैं क्यों हूं, ये बात चले तो हम जाने। मैं कैसा हूं, तुम कैसी हो, ये निरी औपचारिकता है। अरे तुम क्यों हो और मैं क्यों हूं, ये बात चले तो हम जाने, ये बात चले तो हम जाने।
हम अंधे कुएं के वासी चुल्लू भर पानी में रहते हैं। बस यही हमारा ज्ञान है। हम अंधे कुएं के वासी चुल्लू भर पानी में रहते हैं, वही किलोले करते हैं फिर वही डूब कर मर जाते। हम अंधे कुएं के वासी चुल्लू भर पानी में रहते, वही किलोले करते हैं फिर वहीं डूब कर मर जाते। उस पानी की गहराई क्या, ये बात चले तो बात बने। हम अंधे कुएं के वासी चुल्लू भर पानी में रहते, वही किलोले करते हैं फिर वहीं डूब कर मर जाते। उस पानी की गहराई क्या, ये बात चले तो हम जाने। रिंकी सिन्हा जी जुड़ गई हैं हमारे साथ, प्रणाम। हम अंतरिक्ष को लांघ चले, ये हमारी उपलब्धि है, बहुत बड़ा मानते हैं इसे हम। हम अंतरिक्ष को लांघ चले, मन में समुद्र की थाह पले। हम अंतरिक्ष को लांघ चले, मन में समुद्र की थाह पले। गणना है प्रकाश वर्षों की, हम काल छिद्र के मध्य चले। हम अंतरिक्ष को लांघ चले, मन में समुद्र की थाह पले। गणना है प्रकाश वर्षों की, हम काल छिद्र के मध्य चले। पर जुगनू आखिर क्यों चमके, ये बात चले तो हम जाने। पर जुगनू आखिर क्यों चमके, ये बात चले तो हम जाने। हम रंगों की छाया गढ़कर प्रतिरंगों से उन्मुक्त हुए। हम रंगों की छाया गढ़कर प्रतिरंगों से उन्मुक्त हुए। हम इंद्रधनुष के रंगों को गिरगिट से धारे मुक्त हुए। हम रंगों की छाया गढ़कर प्रतिरंगों से उन्मुक्त हुए। हम इंद्रधनुष के रंगों को गिरगिट से धारे मुक्त हुए। पर प्रणय रंग गहरे कितने, ये बात चले तो हम जाने। हम इंद्रधनुष के रंगों को गिरगिट से धारे मुक्त हुए, पर प्रणय रंग गहरे कितने, ये बात चले तो हम जाने। ये बात चले तो हम जाने। हम अंतरिक्ष को लांघ चले, मन में समुद्र की थाह चले। गणना है प्रकाश वर्षों की, हम काल चित्र के मध्य चले। पर ये जुगनू आखिर क्यों चमके, ये बात चले तो हम जाने। अंकिता जी, सदानंद जी, मैं बहुत आभारी हूं आपके कमेंट्स के लिए। सोनिया जी हमारे साथ बनी हुई हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। रिंकी सिन्हा जी, शुक्रिया। अब एक भावात्मक दर्शन से भरा हुआ गीत है। मुझे अक्सर प्रेम गीत लिखने में बहुत संतोष मिलता है। श्रृंगार रस मेरा अपना रस है। पपीहे की टेर हूं मैं, पपीहे की टेर हूं मैं, बरसने में देर हो तुम। पपीहे की टेर हूं मैं, बरसने में देर हो तुम। मैं युगों से इस देर को तुम टेर में कैसे मिलाओगी कहो। पपीहे की टेर हूं मैं, बरसने में देर हो तुम। इस देर को तुम टेर में कैसे मिलाओगी कहो। मैं युगों से तरसता अभ्यस्त तरसाने की तुम। मैं युगों से तरसता अभ्यस्त तरसाने की तुम। इस तरसने को बरसने से कब मिलाओगी कहो। मैं युगों से तरसता अभ्यस्त तरसाने की तुम। इस तरसने को बरसने से कब मिलाओगी कहो। एक और मुक्तक पेश है। कल आफताब देखा फिर माहताब देखा। कल आफताब देखा फिर माहताब देखा। ताब वो जुगनू की उसको कहीं न देखा। चांद तारों में जुगनू कहां दिखता है। कल आफताब देखा फिर माहताब देखा। ताब वो जुगनू की उसको कहीं न देखा। लब्बो लुआब ये था सब नूर के दीवाने। जब हम मंदिर में जाते हैं, मस्जिद में जाते हैं, तो सारा ध्यान हमारा नूर की तरफ होता है, प्रभु की तरफ होता है। लब्बो लुआब ये था, राश दादा राश,
प्रणाम। कल आफताब देखा, फिर माहताब देखा, ताब वो जुगनू की उसको कहीं न देखा। लब्बो लुआब ये था सब नूर के दीवाने, जल रही थी बाती उसको मगर न देखा। जल रही थी बाती उसको मगर न देखा। जिस बाती की लौ में, जिसकी रोशनी में हम अपने नूर को देखते हैं, उस बाती को ही कोई नहीं देखता, उसको कहीं कभी न देखा। एक और मुक्तक पेश है। कहां कोई गुण ऐसा तुझको मैं मोहूं। अपने प्रभु से सवाल है, कहां कोई गुण ऐसा तुझको मैं मोहूं, फिर भी जाने काहे तुझको मैं सोहूं। कहां कोई गुण ऐसा तुझको मैं मोहूं, फिर भी जाने काहे तुझको मैं सोहूं। अरे मीरा बनकर तू मुझको कान्हा जाने, मीरा बनकर तू मुझको कान्हा जाने, मैं ही जानूं अपने मन में मैं क्या हूं। कहां कोई गुण ऐसा तुझको मैं सोहूं, फिर भी जाने काहे तुझको मैं मोहूं। मीरा बनकर तू मुझको कान्हा जाने, अरे मैं ही जानूं अपने मन में मैं क्या हूं। एक नज्म पेश करना चाहूंगा। इश्क, आशिक, नजरें, सब कुछ है इस नज्म में। धन्यवाद सदानंद जी, अनीता जी, आभार। उनकी जुबां पर आने लगे तेजाब के धारे, उनकी जुबां पर आने लगे तेजाब के धारे, हमको तो वो लगने लगे पहले से भी प्यारे। उनकी जुबां पे आने लगे तेजाब के धारे, और हमको तो वो लगने लगे पहले से भी प्यारे। नजरों की बदहवासी का आलम तो ना पूछो, नजरों की बदहवासी का आलम तो ना पूछो, जब ख्वाब हमें लगने लगे अपने कुंवारे। नजरों की बदहवासी का आलम तो ना पूछो, जब ख्वाब हमें लगने लगे अपने भी कुंवारे। चांद रात भी बेनूर थी, तारों की कमी थी, चांद रात भी बेनूर थी, तारों की कमी थी। कुछ शायर हैं फिक्रमंद इसी बात के मारे। चांद रात भी बेनूर थी, तारों की कमी थी, कुछ शायर हैं फिक्रमंद इसी बात के मारे। सावन ने 7 रंग के अशार लिखे थे, सावन ने 7 रंग के अशार लिखे थे, अब धनक उसे कहने लगे इश्क के मारे। सावन ने 7 रंग के अशार लिखे थे, अब धनक उसे कहने लगे हैं इश्क के मारे। कहने को तो दीवान था, पर वो शेर कहां है। कहने को तो दीवान था, पर वो शेर कहां है। शायरी बना करती है दुल्हन जिनके सहारे, शायरी बना करती है दुल्हन जिनके सहारे। एक गीत प्रस्तुत करना चाहूंगा, अलग हटके इन सारी चीजों से। सावन, कान्हा, राधा, इन सब का वर्णन है। सावन है कान्हा की चितवन, बूंद बूंद में रसी गोपियां। सावन है कान्हा की चितवन, बूंद बूंद में रसी गोपियां। लाड लगाती सांवल मुख से घूम रही हैं नयन सीपियां। सावन है कान्हा की चितवन, बूंद बूंद में रसी गोपियां। लाड लगाती सांवल मुख से चूम रही हैं नयन सीपियां, चूम रही हैं नयन सीपियां। भरी डाह से बिजुरी चमके, भरी डाह से बिजुरी चमके, बदरी दिखा रही है अखियां। भरी डाह से बिजुरी चमके, बदरी दिखा रही है अखियां। दूर घनेरा क्षितिज जगाए, सहमे मन में डर की बतियां। राधा को कान्हा से मिलना था, कान्हा को राधा का इंतजार था, और अगर इनके बीच में कोई आ रहा है तो वो है सावन का डरावना स्वरूप। भरी डाह से बिजुरी चमके,
बदरी दिखा रही है अखियां, दूर घनेरा क्षितिज जगाए, सहमे मन में डर की बतियां। राधा रानी है मुंडेर पर, राधा रानी है मुंडेर पर, देख रही ऋतु की असुगनियां। राधा रानी है मुंडेर पर, देख रही ऋतु की असगुनियां। मन ही मन दुविधा जागी है, काश मेरे भी होती पखियां, पंख होते तो उड़ाती रे। राधा रानी है मुंडेर पर, देख रही ऋतु की असगुनियां। मन ही मन दुविधा जागी है, काश मेरे भी होती पखियां। दिशा दिशा में कान्हा झलके, दिशा दिशा में कान्हा झलके, रंग हो चला है बैंजनिया। दिशा दिशा में कान्हा झलके, रंग हो चला है बैंजनिया। यमुना रानी मचल उठी है, कदम्ब की बेसुध है पतियां। दिशा दिशा में कान्हा झलके, रंग हो चला है बैंजनिया। यमुना रानी मचल उठी है, कदम्ब की बेसुध है सतियां। धन्यवाद सोनिया जी, सदानंद जी। रंग हो चला है बैंजनिया, यमुना रानी मचल उठी है, कदम्ब की बेसुध है पतियां। पगडंडी तो बुला रही है, पगडंडी तो बुला रही है, धड़कन धड़काए है छतियां। पगडंडी तो बुला रही है, धड़कन धड़काए है छतियां। ढूंढ रही है कोई बहाना, उलाहना देती पैंजनियां। पगडंडी तो बुला रही है, धड़कन धड़काए है छतियां। ढूंढ रही वो कोई बहाना, उलाहना देती पैंजनियां। प्रेम ज्वार पर किससे थमता, प्रेम ज्वार पर किससे थमता, निकल पड़ी घर से दुल्हनिया। प्रेम ज्वार पर किससे थमता, निकल पड़ी घर से दुल्हनिया। खैर करेगा कान्हा ही अब, जा डालूंगी मैं गलबहियां। कितना विश्वास है राधा को कान्हा पे। दुनिया एक तरफ, कान्हा एक तरफ। प्रेम ज्वार पर किससे थमता, निकल पड़ी घर से दुल्हनिया। खैर करेगा कान्हा ही अब, जा डालूंगी मैं गलबहियां। प्रेम ज्वार पर किससे थमता, जा डालूंगी मैं गलबहियां। एक मुझे बहुत पहले किसी ने, किसी काव्य गोष्ठी में बैठा हुआ था मैं, वहां ऐसे ही बात चली कि बैंजनिया रीत पर, बैंजनिया शब्द पर कोई गीत हो सकता है क्या। बैंजनिया एक ऐसा रंग जो कुछ हटके है। जामुनिया, क्या इन पे गीत बन सकता है। और वो गीत वहीं लिखना था। एक गीत लिखने की कोशिश की मैंने, आज वो यहां सुना रहा हूं। देखें आपको कैसा लगता है। एक मिनट लूंगा मैं खाली। गीत कुछ इस तरह से है। काहे भये विदेशी बालम, रुत जामुनिया आई। काहे भये विदेशी बालम, रुत जामुनिया आई। होंठ जीभ सब भये जामुनी, जामुनी बदरी छाई। होंठ जीभ सब भये जामुनी, जामुनी बदरी छाई। तन मन मेरा भया जामुनी, बैंजनिया परिधान। तन मन मेरा भया जामुनी, बैंजनिया परिधान। रंग तेरे से रंगा सभी कुछ, मैं बांवरिया भर पाई। काहे भये विदेशी बालम, रुत जामुनिया आई। होंठ जीभ सब भये जामुनी, रुत जामुनिया छाई। तन मन मेरा भया जामुनी, बैंजनिया परिधान। रंग तेरे से रंगा सभी कुछ, मैं बांवरिया भर पाई। भई जामुनी कारी बदरी,
रंग गई जमुना जल को। भई का जामुनी कारी बदरी रंग गई जमुना जल को। उठती गिरती लहरों में मैं सिमटी सी थामे मन को। भई जामुनी कारी बदरी रंग गई जमुना जल को। उठती गिरती लहरों में मैं सिमटी सी थामे मन को। तनवंशी में छेद हो रहे आतुर से कुछ गाने को। तनवंशी में छेद हो रहे आतुर से कुछ गाने को। कोई राग नहीं अब भाए इस मतवाली जोगन को। तनवंशी में छेद हो रहे आतुर से कुछ गाने को। कोई राग नहीं भाए अब इस मतवाली जोगन को। और मैं भी कान्हा हुई जामुनी, मैं भी कान्हा हुई जामुनी, रंग सभी तेरे भर लाई। मैं भी कान्हा हुई जामुनी, रंग सभी तेरे भर लाई। घोर अंधेरे पल छिनकारे खुद अपना आपा बिसराई। मैं भी कान्हा हुई जामुनी, रंग सभी तेरे भर लाई। घोर अंधेरे पल छिनकारे खुद अपना आपा बिसराई। छवि तेरी भी देख सकूं ना अब तो मन ही मन घबराई। इतनी प्रेम बावरी हो चुकी है कि उसे कान्हा तक नजर नहीं आ रहा। मैं भी कान्हा हुई बावरी, रंग सभी तेरे भर लाई। घोर अंधेरे पल छिनकारे खुद अपना आपा बिसराई। छवि तेरी भी देख सकूं ना अब तो मन ही मन घबराई। मोर पंख तुम जल में फेंको, उसे थामने मैं बढ़ आई। छवि तेरी भी देख सकूं ना अब तो मन ही मन घबराई। मोर पंख तुम जल में फेंको, उसे थामने मैं बढ़ आई। उसे थामने मैं बढ़ आई। अब मेरा समय काव्य पाठ का लगभग समाप्त हो चुका है। एक गीत जल्दी से प्रस्तुत करता हूं। तेरी आंख के काजल से आज नया एक गीत लिखूं। तेरी आंख के काजल से आज नया एक गीत लिखूं। निर्बंध तरलता बहती हो ऐसा कोई संदेश लिखूं। तेरी आंख के काजल से आज नया एक गीत लिखूं। निर्बंध तरलता बहती हो ऐसा कोई संदेश लिखूं। पंखों से बांध हवाओं को हंसों सी मस्त उड़ान तेरी। पंखों से बांध हवाओं को हंसों सी मस्त उड़ान तेरी। मैं उन्हीं हवाओं के झोंकों पर नाम तेरा 100 बार लिखूं। मैं उन्हीं हवाओं के झोंकों पर नाम तेरा 100 बार लिखूं। ये चंदन गंध सरीखा, ये चंदन गंध सरीखा तेरा यौवन बस निर्बाध बहे। ये चंदन गंध सरीखा तेरा यौवन बस निर्बाध बहे। मदमस्त गंध के झोंकों को मैं महुए का स्वाद लिखूं। मदमस्त गंध के झोंकों को मैं महुए का स्वाद लिखूं। उन्मत्त रति सी तू चंचल अंग अंग बहता मधुरस। उन्मत्त रति सी तू चंचल अंग अंग बहता मधुरस। मैं उष्ण धधकते होठों से बादल पर कामदेव लिखूं। मैं उष्ण धधकते होठों से बादल पर कामदेव लिखूं। अंतिम छंद है। तू जहां रहे ऋतुराज वहां, तू जहां रहे ऋतुराज वहां। मैं राख लिए बैराग लिखूं। तू जहां रहे ऋतुराज वहां, तू स्पर्श करे सम्मोहन हो। तू जहां रहे ऋतुराज वहां, तू स्पर्श करे सम्मोहन हो। फिर कैसे अपने तन मन पर मैं राख लिए बैराग लिखूं। अरे सौंदर्य के सामने सन्यासी कौन बनना चाहेगा। तू जहां रहे ऋतुराज वहां, तू स्पर्श करे सम्मोहन हो। फिर कैसे अपने तन मन पर मैं राख लिए बैराग लिखूं। मैं उष्ण धधकते होठों से बादल पर कामदेव लिखूं। मुझे अब आपसे विदा लेनी होगी, लेकिन जाने से पहले मैं धन्यवाद करना चाहूंगा आदरणीय रश्मि जी का। उनके पटल
देवशील मेमोरियल एक संकल्प का, जिसके कारण मैं आपसे रूबरू हो सका। सबसे बड़ा संकल्प मेरे साथ जुड़े श्रोताओं का, जिन्होंने मुझे सुना, अपने अच्छे अच्छे कमेंट्स देके मेरा मनोबल बढ़ाया और मुझ में ये विश्वास जगाया कि हाँ, मैं आपसे एक बार फिर मिल सकता हूँ। अगर भगवान ने चाहा तो हमारी मुलाकात ज़रूर होगी। तब तक के लिए मैं आपसे विदा लेता हूँ। एक बार सबको फिर धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि अगर आप हैं तो हम हैं। जब तक लोग सुनेंगे नहीं, सराहेंगे नहीं, हमारा पढ़ना बेकार है। सदानंद जी कह रहे हैं बेहतरीन रचनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद। रश्मि जी, मुश्किल से मेरे पास 4 मिनट और हैं। 4 मिनट में मैं हड़बड़ाहट में कोई रचना नहीं पढ़ना चाहूँगा। फिर मिलेंगे, ज़रूर मिलेंगे। सादर आभार। जय हिंद, जय भारत।